अगर इस ट्रिप पर मेरे साथ आती तो कितना अच्छा होता। वो कविताएं जो तुम्हें ही सोचकर, बुनकर, गुनकर लिखी, इन हिमालय की हसीन वादियों में तुम ही गुनगुनाती तो कितना अच्छा होता। किस पर फोकस करूं, हरी मखमली चादर पर सीना तान कर खड़े स्वर्ग से भी सुंदर उस हिमालय पर, या उसकी अद्भुत सुंदरता में भी चार चांद लगाती, तितली की तरह उड़ती और लहराती तुम पर। तुम्हें फिल्माता हुआ मेरा कैमरा इस पशोपेश में पड़ जाता तो कितना अच्छा होता। पहले से ही श्वेत धवल यह हिमालय तुम्हारे स्पर्श से थोड़ा और सफेद हो जाता। पहले से ही किसी फिल्मी हीरोइन की लहराती सारी सी नीली हरी ये नदियां तुम्हारे पांव को चूम कर थोड़ी और नीली हरी हो जाती तो कितना अच्छा होता। यह बरसों बरस से सबसे पहले आसमान को छूने की जिद लगाए गगनचुंबी बांच और देवदार के वृक्ष तुम्हारी एक तिरछी निगाह पड़ते ही अपनी जिद भूलकर तुम्हारे सजदे में झुक जाते। यह सदियों से अनवरत बहती नदियां और सागर में मिलकर मिट जाने को आतुर झरने एक पल के लिए अपनी मंजिल भूलकर तुम्हारी कदम बोसी को रुक जाते। हवा थम जाती, बर्फ पिघल जाता, फूल खिल उठते और यह आसमान तुम्हें एकटक निहारने के लिए बादलों से अपना रिश्ता तोड़कर उनको दूर दूर धकेल देता। हाँ, इन सब से मुझे थोड़ी सी ईर्ष्या तो होती, मगर पूरी कायनात को तुम्हारे कदमों पर झुकता देखता तो कितना अच्छा होता। हवाई जहाज की मखमली सीट पर बैठा, खिड़की से अपने नीचे उमड़ते घुमरते बादलों को देखकर मैं उन पर सवारी करने वाले इंद्रदेव सा खुश तो था ही, मगर तुम मेरे पास वाली सीट पर बैठकर मेरी बाहें अपनी बाहों में समेटे मेरे कंधे पर सर टिकाकर सो जाती तो कितना अच्छा होता। आज अकेला भी इस बर्फ में फिसलकर, घास के दूर दूर तक फैले हरे भरे मैदानों में लुढ़क कर, झरने में नहाकर, पहाड़ी झील के किनारे सोने के लिए टेंट लगाकर, रात में अनगिनत तारे गिनकर और दिन में हिमालय से अभी अभी उतर कर आई नई कुंवारी हवा से लिपट कर भी कम आनंदित तो नहीं हूं मैं। लेकिन इन सब में तुम्हारी गुनगुनाहट, तुम्हारी खिलखिलाहट, तुम्हारा लुढ़कना, तुम्हारा फिसलना, तुम्हारा उछलना, तुम्हारा मचलना और साए की तरह हर हाल में मेरे साथ चलने की छटपटाहट भी शामिल होती तो कितना अच्छा होता।